ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 5.2 ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਪਾਰਟਸ ਜੋ ਹਨ ਉਹ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ ਪਾਰਟ ਨੰਬਰ 3 4 ਐਂਡ 5 ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹੀ ਹੈ ਇਨ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਏਪੀ ਫਾਈਂਡ ਦਾ ਮਿਸਿੰਗ ਟਰਮਸ ਇਨ ਦਾ ਬਾਕਸਸ ਇਸ ਏਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਮਿਸਿੰਗ ਬਾਕਸਸ ਹੈ ਇਹ ਬਾਕਸਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਈਜ਼ੀ ਵੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਇਸ ਦੇ ਜੋ ਫਸਟ ਦੋ ਪਾਰਟ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਲਿੰਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਈ ਬਟਨ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਉੱਪਰ ਉਸ ਆਈ ਬਟਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਆਓ ਹੁਣ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਰੀਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 5.2 ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਤੇ ਥਰ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਹੇਠਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅੰਕ ਗਣਿਤਿਕ ਲੜੀਆਂ ਏਪੀ ਵਿੱਚ ਖਾਲੀ ਖਾਨਿਆਂ ਦੇ ਪਦਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਰੋ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਟੋਟਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 5 ਪਾਰਟ ਹਨ ਪਹਿਲੇ 2 ਪਾਰਟਸ ਦੀ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁਝ ਪਾਰਟ ਨੰਬਰ 3 4 ਐਂਡ 5 ਤੇ ਇਹ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਏਪੀਜ਼ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ ਇਸ ਏਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਿਸਿੰਗ ਬਾਕਸਸ ਹਨ ਇਹ ਖਾਲੀ ਖਾਨਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਭਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਈਜ਼ੀ ਵੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ 3rd ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ 3rd ਪਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਏਪੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜੋ ਖਾਲੀ ਬਾਕਸਸ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਏਪੀ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਟਰਮਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਨੋਟ ਕਰਦੇ ਹਨ A1 A2 A3 ਐਂਡ A4 ਤੇ ਜੇਕਰ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਨਰਲ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀਏ ਆਮ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਏਪੀ ਦਾ ਅੰਕ ਗਣਿਤਿਕ ਲੜੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਰੂਪ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ A ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ A+B A3 ਨੂੰ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ A+2D A4 ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ A+3D ਤੇ ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ A ਦਾ ਮੁੱਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜੋ ਫਸਟ ਟਰਮ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈ ਜੀ 5 ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ A+3D A+3D ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ 9 / 1/2 9 1/2 ਇਟ ਮੀਨ ਜੋ A+3D ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਜੀ 9 1/2 ਤੇ ਜੇਕਰ ਇਹ ਮਿਕਸ ਫ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮਿਸ਼ਰ ਭਿੰਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਿੰਪਲ ਭਿੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਏਗਾ 9 × 2 18+1 19/2 19/2 ਆ ਜਾਏਗਾ ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਫਿਲ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ 5+3D = 19/2 ਇਸ 5 ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ 3D ਕਿਸ ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆ ਜਾਏਗਾ 19/2 -5 ਤੇ 5 ਦੇ ਵੀ ਪਾਉਣ ਆਪਾਂ 1 ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਹੈ ਹੁਣ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਇਸ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿਚਕਾਰ ਮਾਈਨਸ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਦੋ ਭਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ LCM 2 ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਸ ਤਿਰਛੀ ਗੁਣਾ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 19 ਨੂੰ 1 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰਾਂਗੇ 19 ਆ ਜਾਏਗਾ 19 1 ਦਾ 19 ਤੇ 2 ਨੂੰ 5 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰਾਂਗੇ 5 2 ਦਾ 10 ਤੇ 19 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 10 ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਿਓ 19 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 10 ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ 9/2 ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਟ ਮੀਨ ਇਹ ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 3D ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆ ਗਿਆ ਹੈ 3D ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 9/2 ਹੁਣ ਇਸ 3 ਨੂੰ ਇਸ ਤਰਫ ਨੀਚੇ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ ਆਪਾਂ D ਦਾ ਮੁੱਲ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ 3 ਨੀਚੇ ਚਲ ਜਾਏਗਾ ਹੁਣ 3 ਦੇ ਟੇਬਲ ਵਿੱਚ 9 ਕੱਟਿਆ ਜਾਏਗਾ ਇਟ ਮੀਨ ਜੋ D ਹੈ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਜਾਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਾਮਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ 3/2 ਇਸ ਏਪੀ ਇਸ ਅੰਕ ਗਣਿਤਿਕ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਡੀ ਹੋਏਗਾ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਜਾਂ ਕਾਮਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਹੈ 3/2 ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਹੈ ਤੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ A2 ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ A3 ਹੁਣ A2 ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ A2 ਦਾ ਜਨਰਲ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਨਰਲ ਫਾਰਮ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਉਸਦੀ A+D ਹੁਣ A ਦਾ ਮੁੱਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 5 ਹੈ ਤੇ B ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਲਈ ਹੈ 3/2 ਇੱਥੇ 5/1 ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਇਸਦਾ ਐਲਸੀਅਮ ਲੈ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ 5 ਨੂੰ 2 ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਿਰਛੀ ਗੁਣਾ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਧਰ 5 ਨੂੰ 2 ਨਾਲ ਕੀਤਾ 10 3 ਨੂੰ 1 ਨਾਲ ਕੀਤਾ 3 ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ 13/2 ਇਟ ਮੀਨ ਇੱਥੇ ਜੋ ਵੈਲਿਊ ਆਏਗੀ ਕਿੰਨੀ ਆਏਗੀ 13/2 ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨਾ ਹੈ A3 ਦੀ ਜੋ ਵੈਲਿਊ ਹੈ A3 ਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਜਨਰਲ ਫਾਰਮ ਉਸਦੀ ਹੈ A+2D ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ AP ਦਾ ਆਮ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ
जिदा ए एन का जो फॉर्मूला होंदा है वह किन्ना होंदा है ए प्लस एन माइनस वन बी ए वाले फॉर्मूले आपां ए वाले लगाए हैं सारे ही ते ए थ्री अपने को आएगा ए प्लस टू डी जो नंबर इत्थे लिखा है ए दे नीचे उस तो एक नंबर घट आपां इत्थे नाल डी दे मल्टीप्लाई कर देना होंदा है ए प्लस टू डी जेकर लिखा होंदा ए टेन तो उसका फॉर्मूला आना से अपने को ए प्लस नाइन डी ये मैं पिछली वीडियो विच भी तुहानू सारा कुछ दस चुका हाँ तो आओ हुण आपां ए दी ते डी दी इत्थे वैल्यू फिल कर देने हैं ए अपने को फाइव है टू तो डी दी अपने को वैल्यू किन्नी है थ्री बाय टू टू ना टू कैंसल हो जाएगा फाइव ये अपने को थ्री आ गया फाइव प्लस थ्री अपने को एट आ गया इट मीन इस जगह से अपने को ए थ्री का जो वैल्यू है कि नहीं आ गया एट इसका मतलब जो ए पी अपने को बन गई है वह कि है पहली अपने को फाइव नंबर गिवन दिता हुआ है तो दूसरा अपना ए टू फाइंड आउट कर लिया है थर्टीन बाय टू ए थ्री अपने को एट तो ए फोर अपने को है नाइन वन बाय टू हुण इसनू भी आपां की कर सकते हैं मिक्स फ्रैक्शन दे विच लिखा जा सकता है जो 13 बाय 2 है उसनू जे मिक्स फ्रैक्शन विच आपां लिखदे हां तो किन्ना आएगा 6 1 बाय 2 इट मीन आपां इसनू इस तरह भी लिख सकते हैं 6 1 बाय 2 8 9 1 बाय 2 ते ए अपने को आ गई है जी एपी ते आ हुण आपां नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं जिस तरह स्टूडेंट नेक्स्ट पार्ट देखदे हां पार्ट 4 ते पहला आपां वही करना है जो एपी या टर्म्स हैं उन्होंने अपना नाम दे देना है इस तरह नंबर आप डिनोट करते हैं ए वन ए टू ए थ्री ए फोर ए फाइव एंड ए सिक्स तो इसमें आप जनरल रूप में किस तरह लिखना होता है ए आ जाएगा ए प्लस डी ए प्लस टू डी ए प्लस थ्री डी ए प्लस फोर डी ए प्लस फाइव डी इन्ना ध्यान देखो अपने को ए की वैल्यू गिवन दिती हुई है ए अपने को किन्ना है माइनस फोर तो ए प्लस फाइव डी इसकी वैल्यू किन्नी है अपने को सिक्स ए प्लस फाइव डी की जो वैल्यू अपन सिक्स दिती हुई है क्वेश्चन के ए सिक्स तो हूँ आप इतने ए की वैल्यू देखो किन्नी है ए अपने को माइनस फोर है ए की जगह माइनस फोर आप फिल कर देना है तो इतने आप डी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है ध्यान देखो इस फोर में आप उधर जाके प्लस कर देना है 5d इज इक्वल टू 10 हूँ d फाइंड आउट करना है 10 बाय 5 5 ना 10 की कटिंग हो जाएगी 2 इट मीन जो d है इस ap का जो अपने को सांझा अंतर या कॉमन डिफरेंस है वो कितना आ जाएगा 2 आ जाएगा हूँ देखो आप केड़ी फाइंड आउट करनी पहला वैल्यू a2 अच्छा a2 का अपने को फॉर्मूला की होंगे है a प्लस बी जनरल फॉर्म जनरल रूप जो होंगे आम रूप a अपने को माइनस 4 है तो d अपने को 2 है माइनस चार प्लस दो ये अपने को माइनस दो आ जाएगा माइनस टू इट मीन ए टू की वैल्यू आपां फाइंड आउट कर ली है हुण आपां फाइंड आउट करनी है ए थ्री की वैल्यू तो ए थ्री अपने को कितना आ जाएगा ए थ्री का जनरल फॉर्म की अपने को ए प्लस टू डी ए टू ए भी अपने को कितना आ जाएगा टू माइनस फोर प्लस फोर माइनस फोर प्लस फोर कैंसिल होकर अपने को कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा इसी तरह ए फोर ए फोर भी अपने को जनरल फॉर्म की होंगी अपने को ए प्लस थ्री डी ए की वैल्यू माइनस फोर थ्री इंटू टू डी की वैल्यू अपने को टू है माइनस फोर प्लस थ्री टू का सिक्स तो छे दे विचों चार नूं आपां माइनस कर देना है ए फोर अपने को कितना आ गया है टू दे इक्वल आ गया है हूँ ए फाइव का जो जनरल फॉर्म है वह की आएगी ए प्लस फोर डी ए की वैल्यू माइनस फोर फोर इंटू डी की वैल्यू टू आ जाएगी माइनस फोर प्लस एट फोर इंटू टू एट आ जाएगा अठ के विचों चार नूं माइनस करांगे तो अपने को चार आ जाएगा इट मीन ये हुण जो ए पी है अपने को की आ गई है जी माइनस फोर पहली वैल्यू माइनस टू आ गई है फिर उसके बाद जीरो फिर उसके बाद अपने को आ गया टू उसके बाद अपने को आ गया फोर तो लास्ट में अपने को की आ जाएगा सिक्स ते आ हुण आपां नैक्सट पार्ट करते हैं जी सोल्व थोड़ा लास्ट पार्ट करते हैं जी एपी दी टर्म्स नूं पहला आपां डिनोट कर लैंदे हां ए वन ए टू ए थ्री ए फोर ए फाइव एंड ए सिक्स ते हुण आपां लिखना है एपी दा जनरल फॉर्म विच एपी लिख देना है ए ए टू दा मतलब हुंदा है ए प्लस बी ए थ्री नूं आपां लिखदे हां जनरल रूप जनरल फॉर्म जां उस नूं कह दिंदे हां आम रूप एपी दा आम रूप टू डी ए फोर मतलब ए प्लस थ्री डी
ए फाइव मतलब होंदा है ए प्लस फोर डी ते ए सिक्स दा मतलब होंदा है ए प्लस फाइव डी। हुण आपां देखदे हां कि कहड़ी कहड़ी चीज़ आपां नूं दित्ती हुई है। ए प्लस जो डी है ए टू जो है ए प्लस डी उसकी वैल्यू आपां नूं दित्ती हुई है 38। इसनूं आपां इक्वेशन नंबर वन लिख लेना है। ए फाइव का जो वैल्यू है ए सिक्स नूं आपां जो ए पी का जनरल फॉर्म है उस विच लिखते हैं ए प्लस फाइव डी। तो इसका मतलब ए प्लस फाइव डी की जो वैल्यू है कितनी अपने को है जी माइनस 22। तो हुण देखो फर्स्ट इक्वेशन दे विच भी ए और डी वाली फॉर्म आ गई है, सैकंड विच भी ए ते डी वाली फॉर्म अपने को आ गई है। तो इस ते हुण आपां लगा देना है एलीमीनेशन मैथड जां पंजाबी च उसनूं कहते हैं विलोपन विधि। तो विलोपन विधि आपां किस तरह लगानी है, जो फर्स्ट इक्वेशन है उसनूं एज इट लिख लेना है, सैकेंड इक्वेशन ते आपां साइन चेंज कर देने हैं। ध्यान नाल देखो ये आपां साइन सारे ही इसके चेंज कर देते हैं। हुण ए नाल ए कैंसल हो जाएगा, ए प्लस है माइनस है, इत्थे डी प्लस का है एक तो माइनस दे हैं पांच, ए अपने को आ जाएगा माइनस चार डी ते ए आ जाएगा अपने को 60। माइनस फोर डी 60 दे इक्वल आ गया है। हुण माइनस डी किस दे इक्वल हो जाएगा, फोर नूं आपां इस दे नीचे ले जाना है, फोर दे नाल 60 दी कटिंग हो जाएगी 15 दे पहाड़े विच, 15 चौका 7 15 फोर दा 60 ते ए अपने को आ जाएगा माइनस डी किस दे इक्वल टू आ गया 15 ते माइनस नूं दूसरी तरफ शिफ्ट कर देना है ते डी अपने को आ जाएगा माइनस 15 माइनस 15। इट मीन इस ए पी विच अपने को जो डी है वो नैगेटिव च आ गया है माइनस 15। हुण आपां देखो किहड़ी चीज़ फाइंड आउट करनी है, ए वन। हुण ए वन लई जो ए डी दी वैल्यू है, डी दी जो भी आपां वैल्यू फाइंड आउट कीती है, इसनूं आपां की कर देना है इक्वेशन नंबर वन दे विच फिल कर देना है। ते किन्ना आ जाएगा देखो ध्यान नाल अपने को, डी इज इक्वल टू 15 नूं एक विच भरन ते, जां इंग्लिश विच लिखांगे पुट डी इज इक्वल टू माइनस 15 इन वन। ते हुण देखो अपने को ए एज इट आ जाएगा, डी दी जगह माइनस 15 इज इक्वल टू 38। ए प्लस माइनस माइनस 15 38। हुण ए 15 माइनस 15 दी जगह प्लस हो जाएगा 38 प्लस 15 ते ए दी वैल्यू आ जाएगी इन्हां दोनों प्लस करके अपने को 53। इट मीन ए जो फर्स्ट टर्म है अपने को ए पी दी वो किन्नी आ गई है 53 आ गई है। आओ हम फाइंड आउट करते हैं ए थ्री। ए थ्री का अपने को फॉर्मूला की है जी ए प्लस टू डी। हुण ए दी वैल्यू अपन फाइंड आउट हो गई है, फाइंड कर ली है 53। टू इंटू डी, डी दी वैल्यू भी आप फाइंड आउट कर ली है माइनस 15। ए देखो कितना आ जाएगा प्लस, इसमें उसने मल्टीप्लाई करांगे माइनस 30 आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ते इसनूं माइनस करांगे तो अपने को कितना आ जाएगा 23। इट मीन ये जो ए थ्री की वैल्यू है इस जगह पे वैल्यू कितनी आ जाएगी 23। हुण ए फोर की वैल्यू देखो जी, ए फोर का फॉर्मूला होएगा ए प्लस थ्री डी। ए की वैल्यू फाइंड आउट कर ली है 53, थ्री इंटू डी की वैल्यू अपने को है माइनस 53 ये आ जाएगा माइनस 45, 53 माइनस 45, 53 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 45 53 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 45 ਘਟਾ ਦਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ 8 ਆ ਜਾਏਗਾ। ਇਟ ਮੀਨ ਇਹ ਜੋ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 8 ਆ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ A5 ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ A ਪਲੱਸ 4D। A5 ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ A ਪਲੱਸ 4D ਤੇ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ 53, 4 ਇਨਟੂ ਮਾਈਨਸ 15। 53 ਪਲੱਸ ਇਸ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਈਨਸ 60, 53 माइनस 60 तो ये अपने को आ जाएगा माइनस 7। तो इट मीन जो अपने को ए पी आ गई है वो केड़ी बन गई है जी, ए की वैल्यू 53 आ गई है अपने को, फिर 38, दैन अपने को ए थ्री की वैल्यू आप फाइंड आउट कर ली है जी 23, दैन 8, दैन माइनस 7 तो लास्ट में जो अपन वैल्यू की हुई है 22।
होप स्टूडेंट तुहानू ये सारे ही जो क्वेश्चन मैं करवाए हैं तुहानू अच्छी तरह समझ लग गए होणगे। मैं काफ़ी ईजी वे नाल करवाउण दी कोशिश कीती है। जेकर वीडियो तुहानू अच्छी लगी है तो इसनों लाइक अते शेयर जरूर कर देना, मेरे चैनल नूं सबसक्राइब कर देना ते बैल आइकन नूं भी जरूर प्रेस कर देना ता जो मेरी नैक्सट वीडियो की नोटिफिकेशन तुहानू मिल सके। धन्यवाद।